बॉडी जो होती है सिंगल कैविटी ओपनिंग होती है बॉडी के आउटसाइड में, है ना। द सिंगल ओपनिंग फंक्शन एज माउथ फॉर इजेशन एंड एनस फॉर इजेशन। देखो इसमें एक सिंगल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें माउथ जो टू फंक्शंस करता है, ठीक है। माउथ का भी करता है और एनस का भी करता है। माउथ किसके लिए होता है? भोजन को ग्रहण करने के लिए, और ये जो वेस्टेज मटेरियल होते हैं उनको शरीर से एक्सक्रीट करने के लिए, जैसे, ठीक है। इट इज़ फाउंड इन निडेरियंस। ये किस में पाया जाता है? निडेरियंस में पाया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक सिंगल ओपनिंग होती है जिसमें दोनों फंक्शन करता है, ठीक है। एनस और माउथ दोनों का, ठीक है। माउथ जो होता है इंजेशन का और एनस जो है इजेशन का वर्क करता है, ठीक है। नेक्स्ट है ट्यूब विथ इन ट्यूब प्लान। लास्ट है ट्यूब विथ इन ट्यूब प्लान। इसमें क्या होता है, टू ओपनिंग होती है, ठीक है। द बॉडी हैज़ टू ट्यूब। इसमें क्या होता है, टू ट्यूब्स होती है, वन फॉर्मेट बाय द बॉडी वॉल, ठीक है। एक जो होती है उसका फॉर्मेशन बॉडी वॉल के द्वारा होता है और सेकंड फॉर्मेट विथ इन डाइजेस्टिव ट्रैक, और दूसरे का जो फॉर्मेशन होता है डाइजेस्टिव ट्रैक के द्वारा होता है, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए डाइजेस्टिव ट्रैक Digestive tract is a continuous tube-like structure that has two opening, ठीक है। इसमें जो डाइजेस्टिव ट्रैक होता है उसमें टू ओपनिंग होती है, ए माउथ फॉर इंजेशन एंड एनस फॉर इजेशन। फूड इज डाइजेस्टेड एंड एब्जॉर्बेड, ठीक है। इसमें एक माउथ होता है जो इंजेशन के लिए और एनस होती है जो इजेशन के लिए, फूड के लिए, है ना। अब ये ट्यूब विथ इन ट्यूब प्लान टू टाइप्स का होता है। कितने टाइप्स का? टू। इन डाइजेस्टिव ट्रैक, ठीक है। एब्जॉर्ब पहला जो होता है इसमें देखिए, पहला जो होता है प्रोटोस्टोम्स, ठीक है। द माउथ ऑफ द डाइजेस्टिव ट्रैक डेवलप्ड फर्स्ट इन द एम्ब्रायो, जिसमें माउथ पहले डेवलप होता है एम्ब्रायो में, और जो एनस होती है वह बाद में फॉर्मेट होता है, ठीक है। उसको बोलते हैं प्रोटोस्टोम्स। क्या बोलते हैं? प्रोटोस्टोम्स। और इस प्रकार के जो प्रोटोस्टोम टाइप का जो ट्यूब विथ इन ट्यूब प्लांट्स होता है वो किस में पाया जाता है? फॉर्मेट लेटर दिस अकर इन फ्लैटवर्म्स, राउंड वर्म, एनिलिड्स, मोलस्क एंड आर्थ्रोपोड्स। किस किस में फॉर्मेट होता है? किस किस में पाया जाता है? फ्लैटवर्म्स, राउंड वर्म्स, एनिलिड्स, मोलस्क एंड आर्थ्रोपोड्स। ये सब जिनमें प्रोटोस्टोम टाइप का जो है डाइजेस्टिव ट्रैक या ट्यूब विथ इन ट्यूब प्लांट पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ड्यूटेरोस्टोम्स। ड्यूटेरोस्टोम्स इसमें क्या होता है, द एनस ऑफ द डाइजेस्टिव ट्रैक डेवलप्ड फर्स्ट। इसमें क्या होता है, सबसे पहले एनस फॉर्मेशन होता है ना। और एम्ब्रायो जो होता है उसमें सब पहले एनस का फॉर्मेशन होता है और माउथ का फॉर्मेशन बाद में होता है। ये किस में दिखाई देता है अपने को? इकाइनोडर्म्स, हेमिकोडेट और कोडेट में। किस किस में पाया जाता है? एक तो इकाइनोडर्म से, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा के जो एनिमल होते हैं हेमिकोडेटा और कोडेट्स, इन सब में जो पाया जाता है ड्यूटेरोस्टोम्स पाया जाता है। क्या पाया जाता है? ड्यूटेरोस्टोम्स टाइप का बॉडी प्लान पाया जाता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज़ like, share and subscribe with your friends.